तो गाइज़ अभी जो आप देख रहे हैं ये रेलवे में एटी वेल्डिंग करने के बाद से उससे ट्रिमिंग किया जाता है, एक तरीके से कट किया जाता है, क्योंकि इतना हार्ड होता है ये। उसके बाद से कट करने के बाद से देन उसके बाद से हम लोग ग्राइंडिंग करते हैं। तो ये एक तरीके से जो है ट्रिमर मशीन है, ट्रिम करता है, मतलब पतला करता है एकदम से काट के, ताकि हमारे बाद में जो है उसमें आगे के प्रोसेस के लिए अच्छा रहता है। ये देखिए जैसे धीरे धीरे अपना जो है प्रेशर दे रहा, फिर कटने के बाद वापस बैक। अब इसको थोड़ा सा हैमर से मार के इसको तोड़ देते हैं।